हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग। आज की वीडियो एक लेज़र प्रिंटर के बारे में, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि HP 1136 प्रिंटर में अगर नॉइज़ का इशू आ रहा है तो इसे किस तरीके से सॉल्व करना है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने पूरा प्रोसेस बताया कि किस किस वजह से आपके प्रिंटर में नॉइज़ आ सकती है। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है महेश और आप देख रहे हैं महेश टेक सोल्यूशन चैनल। देर ना करते वीडियो शुरू करते हैं। प्लीज़ वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पर टेस्ट पेज निकाल के दिखा रहा हूँ कि प्रिंटर किस तरीके का नॉइज़ कर रहा है। फ्रेंड्स, नॉइज़ भी काफ़ी अलग अलग तरीके के होते हैं, जिसमें कभी गियर इशू करता है, कभी दूसरा इशू भी होता है। अगर इनिशियलाइज होते टाइम आपका प्रिंटर नॉइज़ नहीं कर रहा तो इसका मतलब ये होता है कि आपका प्रिंटर में गियर का इशू नहीं है। फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमारा प्रिंटर यहाँ पर प्रिंट आउट देते टाइम नॉइज़ कर रहा। तो इसमें फ्रेंड्स हमारे पिकअप रोलर का भी इशू हो सकता है और दूसरा हमारा टोनर कार्ट्रिज का भी इशू होता है। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं प्रिंटर को डाउन करके यहाँ पर नीचे के लिए एक पार्ट है वो मैं यहाँ पर ओपन करूँगा और यहाँ पर इसका स्क्रू खोल लेंगे। और इसके बाद यहाँ पर देखना है मुझे यहाँ पर कोई डस्ट वगैरह या कोई पिन या कुछ कचरा तो नहीं है, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा पिकअप रोलर अंदर साइड में लगा होता है। फ्रेंड्स, वो आपको दिख रहा होगा। और जब वो पेपर उठाने की कोशिश करता है तो उसमें इशू आने लगता है, जिसकी वजह से प्रिंटर आवाज़ करता है। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं इसे क्लीन करके देख ले रहा हूँ। अगर इसकी वजह से इशू होगा तो प्रिंटर अभी वर्क ठीक से करने लगेगा। इस तरीके से फ्रेंड्स आप लोग भी इसे क्लीन कर सकते हैं एक ब्रश की मदद से। अब मैं इसके अंदर वाले साइड को भी क्लीन कर दे रहा हूँ और इसके बाद इसको हम लोग वापस लगा देंगे। फ्रेंड्स, इस तरीके से आप लोग यहाँ पर इसे वापस लगा दीजिएगा और इसके दोनों स्क्रू लगा दीजिएगा। फ्रेंड्स, इस तरीके से मैं यहाँ पर इसे लगा रहा हूँ और इसके बाकी जो स्क्रू हैं वो मैं इसमें लगा दे रहा हूँ। इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, दोनों स्क्रू एक साथ बिल्कुल टाइट मत करिएगा। एक थोड़ा सा टाइट कर दूसरा भी टाइट करने के बाद ही फुल टाइट करिएगा, नहीं तो इसका अलाइनमेंट है वो बिगड़ जाएगा। फ्रेंड्स, मैंने इसके बैक कवर को फिर से वापस लगा दिया है। जो पार्ट मैंने खोला था, स्क्रू ठीक से लगा दीजिएगा। और अब एक बार फिर से टेस्ट पेज लेके देखते हैं फ्रेंड्स कि इशू सॉल्व हुआ है भी या नहीं। फ्रेंड्स, अगेन मैं इसका टेस्ट पेज प्रिंट करके देख रहा हूँ। अगर आपको सिस्टम से प्रिंट आउट नहीं लेना तो इसके कवर को आप 5 टाइम ओपन क्लोज करेंगे तो ये ऑटोमेटिक टेस्ट पेज प्रिंट करने शुरू कर देता है। फ्रेंड्स, इशू सॉल्व नहीं हुआ था। यहाँ पर मैं इसका टोनर चेंज करके दिखा रहा हूँ आपको, क्योंकि इसमें इशू टोनर का ही है। टोनर रिप्लेस करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोग इसका टेस्ट पेज लेके देखते हैं। फ्रेंड्स, इसमें टोनर जो लगा होता है उसका नंबर है 88A। अब मैं यहाँ पर इसका टेस्ट पेज प्रिंट कर रहा हूँ। फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं कि अब हमारा इशू सॉल्व हो रहा है या नहीं। फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप लोग यहाँ पर हमारे टोनर का प्रॉब्लम था और ये इशू सॉल्व हो चुका है। फ्रेंड्स, उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिए। और इस वीडियो को देखकर अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो जरूर शेयर करिएगा। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।